महाराष्ट्र का राजकीय पक्षी हरियल एक ऐसा पक्षी है जो कभी धरती पर अपना पैर नहीं रखता। इन्हें ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद हैं। हरियल पक्षी अक्सर अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर बनाना पसंद करते हैं। ये सामाजिक प्राणी हैं और अधिकतर झुंड में ही पाए जाते हैं। इसे आमतौर पर हरियाल या हारिल पक्षी भी कहा जाता है। यह एक ऐसा पक्षी है जो प्रायः पेड़ों पर ही रहता है और जमीन पर कम ही उतरता है। यह एक प्रजनन काल में 1 से 2 अंडे ही देते हैं। ये फल और बीज खाता है। ये भारतीय उपमहाद्वीप और दक्षिण पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों में पाया जाने वाला हरे कबूतर की एक आम प्रजाति है।